आज के चैलेंज में दोनों प्लेयरों को खाने के लिए लौंग लत्ता दे दिया गया है और आज इसे खाकर खत्म करने का टाइमिंग रखा गया मात्र 20 सेकंड का। इस 20 सेकंड के अंदर जो पहले अपना लौंग लत्ता खाकर खत्म कर देगा वही आज के चैलेंज का विनर होगा। बाकी तुम कमेंट करके ये बताओ तुम्हारे यहाँ लौंग लत्ता को क्या बोला जाता है। और हाँ, और भी ऐसे मजेदार वीडियो के लिए हमारे चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर दो। आज का ये चैलेंज किसने जीता आप खुद कमेंट करके बताओ और जादू वाला बटन दबाते जाओ।